हम 10th में आए, 12th में चले जाने वाले थे। मुकेश अभी भी लगा है लड़की पटाने में। मुकेश के अंदर प्यार भरा है 6th, 7th, 8th, 9th, 10th। 5 साल का प्यार, इसे लुटाना है 2 साल में। बीच में एक लड़की पटी, यू वेंट टू मेक आउट। लड़की ने बोला मुकेश आज हम BDSM करेंगे। मुकेश गवर्नमेंट स्कूल से था, इसे लौड़ा नहीं पता BDSM क्या है। लड़की ने बोला मुकेश लाइक करेंगे जो तुम बोलो करेंगे। लड़की ने हैंडकफ निकाली, इसकी गांड फट गई। ये 1.5 क्विंटल का लौंडा जो उस दिन 3 किलोमीटर का मैराथन भागा है, अगले दिन आके मेरे कान में बोलता है भाई तुझे पता है? मैंने कहा क्या हुआ? हमारे स्कूल में ना खुफिया पुलिस पड़ गई।